આપણો દેશ ભારત અનેક વિવિધતા ધરાવતો દેશ છે દરેક રાજ્યમાં રહેતા લોકોની જુદી જુદી સંસ્કૃતિઓ અને પરંપરાઓ હોય છે એવી જ રીતે દરેકના ખાન પાનમાં પણ અનેક વિવિધતાઓ જોવા મળે છે પંજાબમાં જઈએ તો તેમનો ખોરાક અલગ જોવા મળે દક્ષિણ ભારતના લોકો પણ જુદા જ પ્રકારનું ભોજન પસંદ કરે છે તો આ બાજુ ઉત્તર પ્રદેશ અને રાજસ્થાન જેવા રાજ્યના લોકોની ફૂડ હેબિટમાં પણ જમીન આસમાનનો ફરક જોવા મળે છે જુવાર સલાડ કયા પ્રકારની વાનગી છે કઈ રીતે બને છે અને એને કેવી રીતે ખાઈ શકાય છે जेवी घणी बधी रसप्रद वातो करवा माटे आपनी साथे जोडाया छे दिव्या ठक्कर दिव्या ठक्कर गुजरात अहमदाबाद से आज मैंने यहाँ ज्वार सलाद बाउल बनाया है लास्ट ईयर मिलेट ईयर था उसकर कई सारी चीज़ों का मैंने क्रिएशंस और अलग अलग डिश मैंने क्रिएट की है तो मैंने सोचा क्यों उसको डायरेक्ट हम कंज्यूम करें फूड में हमारे तो उसके ज़्यादा बेनिफिट्स हमें मिलता है और वैसे भी जुआर फुल ऑफ फाइबर का रिसोर्स है तो समझाऊँ मैंने सोचा क्यों अलग एक डिश क्रिएट करूँ जिसका डायरेक्ट उसको कंज्यूम कर सके तो मैंने ज्वार को सोक किया आठ से दस घंटा फिर उसके बाद उसको मैंने स्टीम किया स्टीम करते समय मैंने उसके अंदर हल्का सा सॉल्ट डाल दिया था और फिर उसको सोक बॉईल कर लिया आप बॉईल भी कर सकते हो या कुकर में उसको लगा के छ सीटी बजा सकते हो पांच से छुम्बर यूज किया टमाटर यूज किया कि कौन है और मैंने तीन कलर के बेल पेपर्स ले लिए मैंने सोचा क्योंकि अच्छा सा ड्रेसिंग बनाओ तो लेमन जूस लिया मैंने अंदर मैंने ब्लैक सॉल्ट डाला चोरी कोरिएंडर डाला डाला चिली फ्लेक्स डाला ओरिगानो डाला मैंने हनी लिया उसके अंदर मैंने कोकोनट ऑयल लिया था और सब कुछ अच्छे से मिक्स कर दिया बिकॉज ऑफ समर सीजन मतलब थोड़ा सा हॉट सीज़ गर्मी थी तो मैंने इस टाइम कोकोनट ऑयल यूज़ किया अगर इसे मैंने डाल के अच्छे से सब कुछ मैंने मिक्स कर दिया मिक्स करने के बाद उसको एक अच्छे मूल से या अच्छे क्रिएशन से मैंने सर्व किया आप उसको ड्रेसिंग से उसको ड्रेजल किया और फिर सबको सर्व किया एंड यू नो किस ट्रूली ट्रूली हैप्पी તો દોસ્તો આપણે વાત કરી એક એવી ગુજરાતી વાનગીની જે લગભગ વિસરાઈ રહી છે ભૂલાઈ રહી છે આ વાનગી તમને ગમી હોય તો તમે પણ ઘરે બનાવવાની ટ્રાય જરૂર કરજો